बर्तन बड़ खबर पाणीपाग को नहीं पुणी आसुची बड़ सूचना जहाँकि ओडिशार पिछा छाड़ुनी बात्या केतबळे महाबात्या केतबळे बात्या फनी केतबळे जवाद केतबळे तितिली हुडुहुडु भली एमिति अनेक बात्या ओडिशा को आखि देखाइछि। तेबे पुणी आखि देखाइथिला आसानी एवं आसानी परे एबे आसुची आउ एक बात्या करीब बात्या चली जाउछि छाप छाड़ी जाउछि तथापि ओडिशा सेमिति रहिछि। कोन ही बात्या करीब तांडव रचिब कि नाई बात्या आसानी भली दुर्बल होइजिब भांगिब घरद्वार उड़िब कि छात एमिति अनेक प्रश्न को नहीं लोकों मध्य आशंका सृष्टि है। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आपड़ देखुं आजिर ताजा खबर तेरे यहाँ नहीं कौन रही संपूर्ण डिटेल्स इनफॉरमेशन आजिर वीडियो रे आमे जानी परिबा। तेबे ता पूर्व ए वीडियो गोटे लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर सांग साथी मान को वीडियो को शेयर करनियतु। जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल रे नुआ वीडियो देखुछंती पूर्व केबे भी हमर ए चैनल को सब्सक्राइब करनाती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखतांतु। तेबे भारत महासागर एका बेलके सृष्टि होईची दुईटी बात्या गोटे बात्या आसानी जहाँकि मौड़ी जाइछि एवं अन्य बात्याटी करीब। तेबे बात्या आसानीर भय न जाउनु समुद्र रे आउ एक बात्या अंटा भिड़ी जहाँकि करीब करीब मध्य आश्चर्य करुथिबो। गत सप्ताह शेष सुधा भारत महासागर विषुव रेखा अंचल रे दुईटी बात्या सृष्टि होइतवा नै जणा पड़िछि। तेबे सैटेलाइट रो फोटो को द वेदर चैनल जहाँकि TWC शेयर करिछि। भारत महासागर सृष्टि एही बात्या करीम जहाँ घंटा प्रति बेग 112 किलोमीटर रही बेले झटका पवन 140 रु 160 किलोमीटर पहुँचबार संभावना रही। तेबे बात्या करीमर केते तीव्रता रहिबो केते मात्रा रे क्षति कराइबो ताहा एबे पाणीपाग संस्था द्वारा आकलन करा जाइनी। तेबे जोड़ा ट्रॉपिकल साइक्लोन जहाँकि एका संगरे दुईटी साइक्लोन विपरीत दिग उत्तर दक्षिण रे समांतर भाव देखा जाइछि। एभली मॉडल किछि नुआ कथा नुहे। 2019 रे बंगोपसागर बात्या फनी सृष्टि होइथा बेले दक्षिण भारत महासागर बात्या लोर्ना सृष्टि होइथिला। फनी भीषण झड़ आकार रे लैंडफॉल करिथिला। एही समय पवन वेग थिला 250 किलोमीटर। तेबे सही समय सृष्टि होइथा बात्या लोर्ना हुरिकेन 1 रो पवन वेग सर्वाधिक 70 किलोमीटर रहिथिला। जोड़ा बात्या उभयंकर प्रतिछवि अटे जहाँ समान बलय अटे किंतु विपरीत दिगरे रही थाए। तेबे एपरी मॉडल साधारणतः पश्चिम प्रशांत महासागर देखा दै थाए। सेपटे बात्या आसानी भीषण झड़े परिणत होई उपकूल मुहां हेबा परे एबे दुर्बल हेबार लागिछि। यह भीषण बात्यारू बात्यारे परिणत होइछे। तेबे आंध्र पाखापाखि स्थलभाग छुई पुणी समुद्र को रिकर्व करिछे। तेबे एबे बात्या आसानीर विपद टली जाइथा बेले पुणी आसुछि आउ एक विपद बात्या करीम। तेबे याकु नै आगुकु कोन रहिबो अधिक डिटेल्स इनफॉरमेशन आपण माने सर्वप्रथमे जानि परिबे। तेबे आपण माने जानिबा पई हमरे चैनल सहित जोड़ी रहंतु। तो फ्रेंड्स पुणी देखाबो आगामी को नवा वीडियो रे। से पर्यंत मु रहिली जय जगन्नाथ।